حزبت مسرت میں مجھ پر اللہ کی رحمت ہوتی ہے. فرض ہے انسانیت پر یاد صدقہ حرم. سماعت فرمائیے گا مائی جی. فرض ہے انسانیت پر یاد صدقہ حرم, آنسوؤں کی دوش پر اٹھتا رہے خونی علم. آنسوؤں کی دوش پر اٹھتا رہے خونی علم, تو سید سکائی میں تھے کیا ماں سے واسے بے خبر. سید سکائی میں تھے کیا ماں سے واسے بے خبر, ورنہ ہو سکتے تھے کیا عباس کے بازو قلم. ورنہ ہو سکتے تھے کیا عباس کے بازو قلم. آئیے میں اب جس شاعر کو آواز دینے جا رہا ہوں وہ کوئی تعارف کا محتاج نہیں ہے. میری مراد جناب کامیاب سنڈیلوی صاحب سے ہے کہ وہ آئیں اور بارگاہ باب الحوائج بارگاہ سید الشہدا میں خراج عقیدت پیش کریں. بات بلند نعرہ سلوات. یہاں کا مصرع تھا سرور کا قصیدہ پڑھتا ہوں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے. شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص. کیا محبت ہے اگر مولا علی سے تو کیا ملنا چاہیے انسان کو. بطور خاص پیش کر رہا ہوں سماعتوں کے حوالے. حیدر کے گھرانے والوں سے گر تھوڑی بھی نسبت ہوتی ہے. حیدر کے گھرانے والوں سے گر تھوڑی بھی نسبت ہوتی ہے, مجھ کو تو یقین کامل ہے قدموں میں جنت ہوتی ہے. مجھ کو تو یقین کامل ہے قدموں میں جنت ہوتی ہے. نانا ہے رسول اکرم, ماں فاطمہ زہرا, باپ علی. جناب فاطمہ زہرا کا شعر سننا ہے, خاموشی سے سنیے گا نہیں, کیونکہ کائنات کی ماں ہیں. جناب فاطمہ زہرا کائنات کی ملکہ ہیں اور مولا علی کائنات کے وہ اس ذات کا نام ہے. علی اس ذات کا نام ہے جو مردے کو زندہ کر دے. شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص. نانا ہے رسول اکرم, ماں فاطمہ زہرا, باپ علی. دنیا نہ سمجھ پائی پھر بھی کیا شان امامت ہوتی ہے. دنیا نہ سمجھ پائی پھر بھی کیا شان امامت ہوتی ہے. اور آج کا عید کا دن ہے, شعر پیش کر رہا ہوں. حسنین نے ضد کپڑوں کی, زہرا نے دعا کو ہاتھ اٹھائے. حسنین نے ضد کپڑوں کی, زہرا میں زہرا نے دعا کو ہاتھ اٹھائے. زہرا نے دعا کو ہاتھ اٹھائے, رضوان چلا درزی بن کر, کیا رب کی عنایت ہوتی ہے. رضوان چلا درزی بن کر, کیا رب کی عنایت ہوتی ہے. رضوان چلا درزی بن کر, کیا رب کی عنایت ہوتی ہے. اور خر قدموں میں جیسے ہی جھکا, سرور نے یہی تو فرمایا. کیا فرمایا تھا امام حسین نے؟ خر قدموں میں جیسے ہی جھکا, سرور نے یہی تو فرمایا. ہر آدمی اچھا ہوتا ہے, پر عیب تو سنگت ہوتی ہے. ہر آدمی اچھا ہوتا ہے, ہر آدمی اچھا ہوتا ہے, پر عیب تو سنگت ہوتی ہے. خر قدموں میں جیسے ہی جھکا, سرور نے یہی تو فرمایا. خر قدموں میں جیسے ہی جھکا, سرور نے یہی تو فرمایا. ہر آدمی اچھا ہوتا ہے, پر عیب تو سنگت ہوتی ہے. اور ہم لوگ علی والے ہیں, ہم کو IS داعش کا خوف نہیں. یہ حملے کر رہے ہیں, یہ بتانا چاہتے ہیں, یہ حسین کی شخصیت کو مٹانا چاہتے, یہ اسلام کو مٹانا چاہتے, یہ ہمیں مٹانا چاہتے ہیں. ایک بات بتا دوں, یہ ان کی زندگی کم پڑ جائے گی, حسین کی شخصیت پہ کوئی آنچ نہیں آئے گی. میں پڑھتا ہوں, ہم لوگ علی والے ہیں, ہمیں IS داعش کا خوف نہیں. حق بات پہ ہم مر مٹتے ہیں جب بھی ضرورت ہوتی ہے. حق بات پہ ہم مر مٹتے ہیں, حق بات پہ ہم مر مٹتے ہیں جب بھی ضرورت ہوتی ہے. 2 لاکھ کا لشکر ایک طرف, 2 لاکھ کا, شعر پیش کر رہا ہوں. 2 لاکھ کا لشکر ایک طرف,
और टूटा नैजा एक तरफ, दो लाख का है भाई शेर बैठे हुए बतौर खास, दो लाख का लश्कर एक तरफ और टूटा नैजा एक तरफ, अब्बास की हैबत पे नाजा क्या खूब मचियत होती है। अब्बास की हैबत पे नाजा, अब्बास की हैबत पे नाजा क्या खूब मचियत होती है। दो लाख का लश्कर एक तरफ और टूटा नैजा एक तरफ, अब्बास की अब्बास की हैबत पर नाजा क्या खून मशीयत होती है। और जो अकल के अंधे हैं उनको जाकर कोई इतना समझा दे, जो अकल के अंधे हैं उनको कोई जाकर इतना समझा दे, जो अकल के अंधे हैं उनको जाकर कोई इतना समझा दे। शब्बीर तो जिंदा आज भी है, नैजे पे तिलावत होती है। शब्बीर तो जिंदा आज भी है, जो अकल के अंधे हैं उनको जाकर कोई इतना समझा दे। शब्बीर तो जिंदा आज भी है, नैजे पे तिलावत होती है। और तज़मीन का शेर पेश कर रहा हूँ, ये फैज़ है मदहे मौला का, अब इसके सिवा हम क्या समझें। ये फैज़ है मदहे मौला का, अब इसके सिवा हम क्या समझे। सरवर का कसीदा पढ़ता हूँ, कुरान की तिलावत होती है। सरवर का कसीदा पढ़ता हूँ, ये फैज है मदहे मौला का, अब इसके सिवा हम क्या समझे। अब इसके सिवा हम क्या समझे, ये फैज है मदहे मौला का, अब इसके ये फैज है मदहे मौला का, अब इसके सिवा हम क्या समझे। सरवर का कसीदा पढ़ता हूँ, कुरान की तिलावत होती है। और मक्ता मुझे बहुत अजीज है, इस मक्ते में, इस नज़्म में, इस शेर में कामयाब आ ही नहीं सकता, कामयाब के बदले मंसूर आ सकता है। मंसूर कामयाब का बदल है। मेरे वालिदे मोहतरम उस्ताद शायर जनाब कशिश संदीलवी साहब का मक्ता है, मुझे बहुत अजीज़ है, बतौर खास पेश कर रहा हूँ। दरकार अगर है औज कशिश, हर बात हमेशा सच कहना। दरकार अगर है औज कशिश, हक बात हमेशा सच कहना। ये शोहरत इज्जत की दुनिया पर सच की बदौलत होती है। ये शोहरत इज्जत की दुनिया, ये शोहरत इज्जत की दुनिया बस सच की बदौलत होती है। यहीं का एक मिसरा था, अब्बास है आईना हैदर की शुजात का। ये शोहरत इज्जत की दुनिया बस सच की बदौलत होती है। सर अब्बास है आईना हैदर की शुजात का। एक सलवात का सहारा दीजिए, ये देखिएगा बतौर खास। पढ़ना है कसीदा जब अब्बास की मिदहत का, पढ़ना है कसीदा जब अब्बास की मिदहत का। चमके न सितारा क्यों फिर औज पे किस्मत का। पढ़ना है कसीदा जब अब्बास की मिदहत का, चमके न सितारा क्यों फिर औज पे किस्मत का। खत खैच के गाजी अब्बास का तस्करा कर रहा हूँ, खामोशी से सुनने नहीं दूंगा, क्योंकि अब्बास उस जात का नाम है, अगर एक बार मांग के देखो तो कबूल ज़रूर करते हैं गाजी अब्बास। शेर पेश कर रहा हूँ, मुझे बहुत अजीज़ है मौला अब्बास के शेर पेश कर रहा हूँ। खत खैच के गाजी ने तो टूक ये फरमाया, खत खैच के गाजी ने दो टूक ये फरमाया। आओ तो मुकाबिल फिर अंदाज़ा हो ताकत का, आओ तो मुकाबिल फिर अंदाज़ा हो ताकत का। और दो लाख का लश्कर जो मैदान से भागा है, दो लाख का लश्कर जो भाग गया था मौला अब्बास को देख के, दो लाख का लश्कर जो मैदान से भागा है, अदना सा करिश्मा है अब्बास की हैबत का। अदना सा करिश्मा है अब्बास की हैबत का। टूटा हुआ
नैजा है और घाट पे कब्जा है। शेर पेश कर रहा हूँ अब्बास का, मौला अब्बास का शेर पेश कर रहा हूँ। टूटा हुआ नैजा है और घाट पे कब्जा है, टूटा हुआ नैजा है और घाट पे कब्जा है। देखिए जब तक तवज्जो होगी नहीं अगला मिसरा पढ़ूंगा नहीं, क्योंकि मौला अब्बास के शेर है। टूटा हुआ नैजा है और घाट पे कब्जा है, टूटा हुआ नैजा है और घाट पे कब्जा है, टूटा हुआ नैजा है और घाट पे कब्जा है। ये रौब का आलम है गाजी की जलालत का, ये रौब का आलम है गाजी की जलालत का। और तस्मीन का शेर पेश कर रहा हूँ, हर अक्स बताएगा जिस रुख से भी देखोगे, हर अक्स बताएगा जिस रुख से भी देखोगे, जिस रुख से भी देखोगे, हर अक्स बताएगा, हर अक्स बताएगा जिस रुख से भी देखोगे। अब्बास है आईना हैदर की शुजात का, अब्बास है आईना जिस रुख से भी देखोगे, हर अक्स बताएगा, हर अक्स बताएगा जिस रुख से भी देखोगे, हर अक्स बताएगा जिस रुख से भी देखोगे, जिस रुख से भी देखोगे हर अक्स बताएगा। अब्बास है शुक्रिया, जिस रुख से भी देखोगे हर अक्स बताएगा, हर अक्स बताएगा जिस रुख से भी देखोगे। अब्बास है आईना, अब्बास है आईना हैदर की शुजात का। अब मौला अब्बास का शेर हो जनाब सकीना का तस्करा ना हो तो शेर मुकम्मल नहीं होता। बतौर खास शेर पेश कर रहा हूँ, मशकीदा अलम से है जो अपनी मंदी देखो, शेर पेश कर रहा हूँ। मशकीदा अलम से है जो अपनी मंदी देखो, कुरान से रिश्ता है जैसे किसी आयत का, कुरान से रिश्ता है। मशकीदा अलम से है जो अपनी मंदी देखो, कुरान से रिश्ता है जैसे किसी आयत का। और फेंका है जो पानी को चुल्लू से लबे दरिया, फेंका है जो पानी को चुल्लू से लबे दरिया। ये भी तो नमूना है बैत की जलालत का, ये भी तो नमूना है बैत की जलालत का। और मकता मुझे बहुत अजीज है मेरे वालिद मोहतरम का है, बतौर खास पेश कर रहा हूँ। टूटे हुए इस दिल की हसरत है कशिश इतनी, टूटे हुए इस दिल की हसरत है कशिश इतनी। मिल जाए शरफ उसको रोज़े की ज़ियारत का, मिल जाए शरफ उसको रोज़े की ज़ियारत का। हर अक्स बताएगा जिस रुख से भी देखोगे, जिस रुख से भी देखोगे हर अक्स बताएगा। अब्बास है आईना हैदर की शुजात का। दोनों हाथों को बुलंद करके शाह मर्दा शेर अल्ता कुवते परवरदिगार, ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला ज़ुल्फ़िकार, मी समे तमार नारा हैदर नारा सफदर। दोनों हाथों को बुलंद करके मौला अली के चाहने वाले होंगे अपनी मोहब्बत का सबूत दीजिएगा। मौला अब्बास के रोज़े तक की आवाज़ जाए, जनाबे ज़ैनब के रोज़े तक की आवाज़ जाए। वो कहे कि आप मौला अब्बास आपका शुक्रिया अदा कर रहे हैं, आप मौला अली का तस्करा कर रहे हैं, इमाम हुसैन आपका शुक्रिया अदा कर रहे हैं, आप जनाबे ज़ैनब का शुक्रिया अदा कर रहे हैं, जनाबे ज़ैनब आपका शुक्रिया अदा कर रहे हैं, आप मौला अब्बास का शुक्रिया, मौला अब्बास आपका शुक्रिया अदा कर रहे हैं। दोनों हाथों को बुलंद करके शाह मर्दा शेर अल्ता कुवते परवरदिगार, ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला ज़ुल्फ़िकार, मी समे तमार नारे हैदर नारे सफदर नारे बूज़र नारे हैदर। बाबा से बुलंद